गुलबर्गा शहर के हुसैनी पब्लिक स्कूल में हाईएस्ट रैंक लाने वाले एसएसएलसी स्टूडेंट्स के लिए हुसैनी पब्लिक स्कूल के प्रेसिडेंट जनाब इलियासर बागबन की जानिब से फेलिसिटेशन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था। इस प्रोग्राम के जरिए तमाम स्टूडेंट्स को फेलिसिटेशन कर हौसला अफजाई की गई है। गुलबर्गा सिटी पुलिस कमिश्नर डॉक्टर वाई एस रवि कुमार, बसवराज देशमुख, किरण कुमार और दीगर लोग इस प्रोग्राम में चीफ गेस्ट की हैसियत से मौजूद थे। तमाम गेस्ट ने हुसैनी पब्लिक स्कूल के स्टूडेंट्स, टीचर और खासकर इलियासर बागबान को बेहतर एजुकेशन के लिए अप्रिसिएट किया है। इस स्कूल से हर साल स्टूडेंट्स हाईएस्ट रैंक लेकर आते हैं और इस बार एक स्टूडेंट ने स्टेट लेवल पर 5th रैंक लाकर माँ बाप के साथ इस स्कूल का नाम रोशन कर दिया है। 100 से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इस प्रोग्राम के जरिए फेलिसिटेट किया गया है और स्टूडेंट्स ने तमाम गेस्ट, स्कूल टीचर्स और खासकर इलियासर बागबान का इज्जत अफजाई के लिए शुक्रिया अदा करते हुए डॉक्टर आईएएस ऑफिसर बनने की ख्वाहिश जताई है। Students and their parents, it's indeed very heartening to see that today I have been invited as the chief guest for honoring the students who have secured and done exceptionally well during the 19th and 20th SSLC batch. To secure a good score or good position in 10th is something where a student puts an effort for not just 1 year, he puts an effort for all the 3 years of the high school. I was not someone who was a topper, or I was not someone who was who used to do exceptionally well during schools. I was an average student, but only thing I decided to become someone in future, and I had set my goals and I always worked towards that goal. Hold a good position in the society and be in a position where I can help others. We have to have education which is holistic, which is education which should have a human value and human touch. This is because in a world where we are witnessing more and more conflicts day in and day out, the children should become more and more accommodative, more and more friendly nature, and a spirit of brotherliness should develop in each of the students. So there may be great advancements in the science, but if it is used in the wrong direction, what is going to happen? It is going to cause destruction of all. So it is of no use. So knowledge used without our values, our human values and our compassion for our fellow people and brotherliness, it will cause destruction. So this is what all that I wanted to say, that be compassionate to others, use your knowledge and use your skills in a positive direction. You will be a great asset to the society. I thank you one and all. Thank everyone for giving me this opportunity to speak. Thank you. Thank you so much. Ilyas Hussain Saab, the chairperson. Jamil Ahmed Saab, president of national institutions. Kalburgi and all the dignitaries on the dais. To see such a smile on our faces of all the students who have scored invariably different marks. Some might have scored more, some might have scored less, but all have fought with the same spirit. That's why I salute all the students and all the teachers who have struggled to get them well. And I congratulate them. I remember I had come as a chief guest here some 6 years back. Yes, along with Shalini Madam, IAS officer who was the regional commissioner here. And now I am seeing there are a lot of changes in the school.
not only in terms of infrastructure, in terms of quality. We were shocked when Janab Inayas Mohammed told that we have scored the fifth rank in the state. I said this is a very, very good feat by Hussain Public School. Ye jo namumkin tha, mumkin karke dikhaya aapne. There is also a fitness freak about your health. The future, the wealth of the nation are the children. So I rightly believe the management has taken lot of trouble in educating the teachers first and then the children. So the vibrations are increasing with every coming year, and I pray God that Hussain Public School will come up with many more flying colors in the years to come. Thank you one and all. मैं जब बोला है knowledge is power, वैसे ही है knowledge का हमारे हुसैन साहब चाहे तो उन्हों ये रो सर्विस कर रहे हैं उन्हों ये पांच एकड़ मैं पूछा हूँ मैं पांच एकड़ है बोले उन्हों चाहे तो उन्हों दूसरा इंडस्ट्री वगैरह लगा के उनका कमाई करते थे लेकिन उन्हों सर्विस देना बोल के एक स्कूल निकाले वो बहुत बहुत अच्छा हुआ सर हमारे साहब ने उनको अभिनंदन देता हूँ क्योंकि दूसरे में कमा के बच्चों को एजुकेशन बोलते मुझे मालूम है जो भी है सर्विस देना पड़ता खाली इसमें इससे प्रॉफिट नहीं है सर्विस देना पड़ता और साहब बोले आगे स्कूल बहुत अच्छा हुआ हमारे किरण साहब भी बोले पास फाइव इयर्स के पहले देखे साहब भी बहुत चेंजेस हुआ नेक्स्ट फाइव इयर्स में देखिए आप बहुत अभी चेंजेस हो गए क्योंकि रेजिडेंशियल स्कूल निकालने वाले हैं जनाब इलियास साहब ने उनको भगवान उनको अभी तरक्की दे मेरे को असल में शुक्रिया अदा करना है एड्रेस नहीं करना है बात नहीं करना है टाइम बहुत हो चुका है मगरिब का भी टाइम हो रहा है साहब को भी जाना है तो मैं सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ आप लोगों ने काफ़ी टाइम दिया ख़ास तौर पे आप साहब लोग तो एक एक मिनट कीमती रहता है साहब लोगों का बोला साहब बच्चों को जो है आप आने से हिम्मत अफजाई होती है आपको देख के आपके जैसा बनने की ख्वाहिश होती है बच्चों को तो आप आए तो सब बच्चों को इंस्पायर होता है बल्कि मैं बोलने से साहब एक मिनट में तैयार होकर आ गया ठीक है अभी बच्चों का मामला है तो मैं आता हूँ तो मैं समझता हूँ साहब लोगों से आप इंस्पायर भी हुए होंगे आपके दिलों में ख्वाहिश भी जागी होगी हमको भी आईपीएस बनना है आईपीएस बनना है आगे बढ़ना है और मेरे से जो भी होता मैं करूँगा इंशाल्लाह जैसा बसोरा साहब बोले हम इंडस्ट्री डालते बिजनेस करते बहुत पैसा कमाते वहाँ उतनी खुशी नहीं होती जितना यहाँ आने के बाद मुझे खुशी होती है मुझे अच्छा लगता है बच्चे पढ़ते लिखते आगे बढ़ते और ख़ासतौर पर गर्ल्स ज़्यादा हैं साहब बोले एक एक औरत का बदलना पूरे ख़ानदान का बदलना है तो बड़ी खुशी की बात है और मैं ये बच्चों को मुबारकबाद देता हूँ जो बच्चे आज पास होकर अवार्ड लिए हैं यहाँ पर प्राइजेस लिए हैं सबको मुबारकबाद देता हूँ और आने वाले जो टेंथ के बच्चे हैं इनसे भी मैं गुजारिश करता हूँ कि आप भी गुलबर्गे का नाम करिए हुसैन पब्लिक स्कूल का नाम करिए और अपने पेरेंट्स का नाम करिए आप नाम रोशन करिए आगे बढ़िए ये हमारी दुआ है ये हमारी कोशिश रहेगी और बस काफ़ी टाइम हो चुका है सब लोगों को भी जाना है फिर एक बार मैं हमारे रवि कुमार साहब से किरण सेटकर साहब से बसोरा साहब से खाली स्टूडेंट्स को बुला के आप लोगों को कैसा आगे बढ़ना है कैसा करना है इसका एक वर्कशॉप भी लेंगे ज़रूर हम इंशाल्लाह बस इतना कहते हुए फिर एक बार आप सब लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मुझे बहुत प्राउड फील हो रहा है सर मैंने बहुत हार्डवर्क किया था इसके पीछे मैनेजमेंट ने भी बहुत सपोर्ट किया था मुझे इसके लिए और ये मेरा हार्डवर्क है मेरा मैनेजमेंट का सपोर्ट ये सब सेकेंड रीज़न है मेरा इस सक्सेस के पीछे माँ बाप की दुआओं की वजह से अल्लाह की रहमत से इन ये सब ये पहला रीज़न है मेरे सक्सेस के पीछे इसके बाद आता है सारा हार्डवर्क स्मार्ट वर्क और सब सपोर्ट फैसिलिटी से स्कूल के मैनेजमेंट से वो चाहे टीचिंग स्टाफ हो या नॉन टीचिंग स्टाफ हो एक नहीं तो दूसरे तरह से उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया है सबका बहुत शुक्रगुजार हो और उन सब के सपोर्ट के बगैर ये सब पॉसिबल नहीं होता एग्ज़ाम से पहले तीन बार पूरा सिलेबस का एग्ज़ाम लिख चुके हैं हम वो बहुत अच्छी प्रिपरेशन हो गई हमारे लिए और फाइनल एग्ज़ाम में अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई मुश्किल नहीं हुई सर मेरा गोल सर मैं एक सर्जन बनना चाहता हूँ सर MBBS करके MS सर्जन बनना चाहता हूँ इंशाल्लाह नीट एग्ज़ाम दूंगा व्हाट इज़ द फीलिंग अबाउट यू गॉट फिफ्थ रैंक इन कर्नाटक स्टेट I am feeling very happy because I am seeing my parents proud. That is making me very happy. My goal is to become IAS officer and to serve the country. I am Abdul Haq from Hussain Public School and I have scored 617 in SSLC examination and I am state 9th rank in Karnataka.
आई वुड लाइक टू थैंक ऑल माई पेरेंट्स, टीचर्स एंड एवरी वन इन द स्कूल हु हैज़ हेल्प मी टू स्कोर दिस अचीवमेंट, स्कोर सच अचीवमेंट. एंड इफ एनी स्टूडेंट वॉन्ट टू अचीव समथिंग लाइक दिस, दे शुड ऑल्सो स्टडी एवरी डे 1 to 2 hours, दैट्स मच इज इनफ. माई सेल्फ मोहम्मद अनवर from Hussain Public School. I scored 616 in the SSLC marks, and everyone would be thinking that how to score these marks and all and all, and many of them will be having a lot of myths, so I wanted to bust a few of them. Many will be thinking that you have to study for an hours and hours, like 8 to 9, but it's not actually like that. If you studied for 2 to 3 hours also with a full attention, with a full of your mind into it, then you could achieve anything in your life. The management and the teaching staff are excellent, and there are so many teachers who interact with you, and they didn't even lost their hopes during the pandemic. They taught us to the fullest extent of their knowledge.